अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं अब्दुल रज़ाक और आप देख रहे हैं इन्फोलैब एंड एंटरटेनमेंट यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों नई वीडियो नई इन्फॉर्मेशन के साथ हाज़िर हुआ हूं। तो दोस्तों आज की इन्फॉर्मेशन में मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे लाखों वॉलपेपर डाउनलोड कर सकते हैं, लाखों रिंगटोन्स डाउनलोड कर सकते हैं, और वो भी दोस्तों आपके फेवरेट आईफोन की रिंगटोन्स। और दोस्तों आप लाइव पेपर भी कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों ये तीनों चीज़ें आपको एक ही ऐप से मिलेगी। तो दोस्तों इस ऐप को हम सर्च करेंगे अपने प्ले स्टोर से। तो दोस्तों देखते हैं ये कौन सी ऐप है जहां से हम बेशुमार खूबसूरत वॉलपेपर डाउनलोड कर सकते हैं और अपनी रिंगटोन्स डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं यहाँ टैप करता हूँ अपने प्ले स्टोर पर। जी हाँ दोस्तों, मेरे सामने प्ले स्टोर का इंटरफेस ओपन हो गया है और आपने सर्च बार में लिखना है जी हाँ दोस्तों, आपने सर्च बार में लिखना है ज़ेज रिंगटोन्स अपीयर्स। जी हाँ दोस्तों, ये हमारी ऐप है ZTM रिंगटोन्स वॉलपेपर ऐप आइकॉन। तो दोस्तों ये इस ऐप की मदद से आप अपने होम स्क्रीन के आइकॉन को भी चेंज कर सकते हैं। तो दोस्तों आप डाउनलोडिंग देख सकते हैं कि कमाल की डाउनलोडिंग है। 1 करोड़ के करीब लोगों ने इसे डाउनलोड किया है और 4.6 रेटिंग है। रेटिंग भी बहुत अच्छी है। तो दोस्तों आप इसकी डिस्क्रिप्शन पढ़ सकते हैं। द मोस्ट ट्रस्टेड फ्री ऐप फॉर रिंगटोन्स वॉलपेपर ऐप आइकॉन एंड साउंड इफेक्ट। तो दोस्तों यहाँ से आपको खूबसूरत साउंड इफेक्ट भी मिलेंगे, रिंगटोन्स भी मिलेंगी, वॉलपेपर मिलेंगे और लाइव वॉलपेपर भी मिलेंगे। तो दोस्तों यहाँ से मैं इसे करता हूँ ओपन और आपको दिखाते हैं कि कैसे आपने डाउनलोड करना है अपने वॉलपेपर को। जी हाँ दोस्तों, इस तरह का आपके सामने जेड फ्री योर फोन का आइकॉन नजर आएगा। जी हाँ दोस्तों, वॉलपेपर सबसे पहले मैं टैप करता हूँ वॉलपेपर पे। तो दोस्तों ये हमारे फीचर्स के वॉलपेपर हैं। आप देख सकते हैं लाखों नहीं करोड़ों वॉलपेपर आपको यहाँ से मिलेंगे। देखने में बहुत ही खूबसूरत वॉलपेपर। तो दोस्तों हम बात करें डिस्कवर की। डिस्कवर में देखते हैं हमारे पास कौन कौन से वॉलपेपर्स हैं। तो दोस्तों ये मौसम के बारे में ऑटम, क्रिस्टन और क्रिसमस के बारे में भी आपको यहाँ से वॉलपेपर मिल सकते हैं। कार के रिलेटेड भी आप पैरासिटी की वॉलपेपर ले सकते हैं, फनी वॉलपेपर ले सकते हैं, विंटर सर्दियों के भी वॉलपेपर यहाँ से हासिल कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ एनिमी, बॉलीवुड, लोगोस, कार, व्हीकल्स और ड्राइंग के रिलेटेड भी यहाँ से आपको फनी भी मिल सकते हैं, नेचर भी आपको वॉलपेपर मिल सकते हैं। तो दोस्तों नेचर में देखते हैं हम कि हमारे नेचुरली वॉलपेपर कैसे दिखाई देते हैं। जी हाँ दोस्तों, आप देख सकते हैं ये हमारे नेचुरल वॉलपेपर हैं। क्या दोस्तों मैं यहाँ से एक वॉलपेपर चूज करता हूँ। तो दोस्तों अपने सिंपल से क्या करना है, ये सेंटर पे जो एरो का निशान नज़र आ रहा है, तिल का निशान नज़र आ रहा है, आप इस पर टैप करना है। तो दोस्तों इस तरह की कुछ सेटिंग आपके सामने शो हो जाएगी। दोस्तों यहाँ आप टैप करेंगे तो ये वॉलपेपर सेव हो जाएगा। अगर आप यहाँ से एडजस्ट वॉलपेपर टैप करेंगे तो आपके वॉलपेपर एडजस्ट हो जाएगा कि आपने कितना इसको एडजस्ट करना है, कितना क्रॉप करना है। तो दोस्तों नीचे है सबसे सेट वॉलपेपर। तो दोस्तों मैं टैप करता हूं सेट वॉलपेपर पर। जी हाँ दोस्तों, वॉलपेपर हमारा होम स्क्रीन पर ऐड हो गया है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये वॉलपेपर मैंने चूज किया था, बहुत ही खूबसूरत लगा ये मुझे वॉलपेपर। तो दोस्तों मैं दोबारा उसी ऐप की तरफ लौटता हूँ। इसके बाद है दोस्तों हमारे पास लाइव वॉलपेपर। लाइव वॉलपेपर भी आप देख सकते हैं, बहुत ही खूबसूरत आपको इफेक्टेड मिलेंगे लाइव वॉलपेपर में। तो दोस्तों ये सनसेट है, मैजिक टच वॉलपेपर लाइव। तो दोस्तों यहाँ से बहुत ही खूबसूरत आप लाइव वॉलपेपर भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों इसके बाद है हमारे पास रिंगटोन्स। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको सुनाता हूं आईफोन 6 की रिंगटोन्स।
तो दोस्तों अगर आप जंगल में खो गए हैं तो मैं आपको सुनाता हूँ फॉरेस्ट जंगल की रिंगटोन। दोस्तों इस तरह बहुत सी आपको यहाँ से रिंगटोन मिल जाएंगी, हवाई मोबाइल के रिलेटेड, सैमसंग मोबाइल के रिलेटेड, नोकिया मोबाइल के रिलेटेड। यहाँ से आप सैमसंग, नोकिया, हवाई और दूसरे बहुत सी कंपनी की रिंगटोन्स को यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों मेरी वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाएगी तो मैं यहाँ ही से इसे स्टॉप करता हूँ। उम्मीद है को आपको समझ आ गई होगी आज की ऐप के मतलब कि आज के ऐप के बारे में आप की मदद से आप क्या क्या डाउनलोड कर सकते हैं। अपने रिंगटोन्स डाउनलोड कर सकते हैं, अपने लाइव वॉलपेपर डाउनलोड कर सकते हैं और इसके अलावा आप अपने सिंपल वॉलपेपर भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो। तो दोस्तों उम्मीद है कि आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। तो दोस्तों अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आई हो तो अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। तो दोस्तों इजाज़त चाहता हूँ, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।